समझ में आए मैं क्या करूं। पहली पहली बार मोहब्बत की है, कुछ न समझ में आए मैं क्या करूं। इश्क ने मेरी ऐसी हालत की है, कुछ न समझ में आए मैं क्या करूं। दो जगह का, दो नदियों का पानी मिक्स हो रहा है। कितना अच्छा लग रहा है ना।